नमस्कार दोस्तों, हमारे साहस होम्योपैथी चैनल में आप लोगों का स्वागत है। मैं डॉक्टर एनसी पांडे, नवीन चंद्र पांडे, होम्योपैथी पद्धति से समस्याओं का समाधान बताने की प्रस्तुत हूँ। जो आज का टॉपिक लेके आया हूँ, आपको मैं होम्योपैथी का बहुत सेफ और बढ़िया कफ सिरप बताने जा रहा हूँ। खांसी का कफ सिरप जिसके बहुत बेहतरीन रिजल्ट हैं और उसको लेने से खांसी हो रही है, जुकाम हो रहा है, अन्य सब चीज़ें ये ठंडे में अगर खांसी ज़्यादा हो रही है, मौसम बदलने में खांसी हो रही है, जुकाम हो रहा है, गले में खराश हो रही है, तो उन सब में बहुत प्यारे रिजल्ट इसके हैं। ये वीजल मिक्सचर वीजल कंपनी का वीजल मिक्सचर, इसको आधे कप पानी में 2.5 ml से लेकर 5 ml तक लेंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट दिखा देंगे। 2 पैकिंग में मेरे पास में है, 450 ml की पैकिंग में है और साथ में ये 100 ml की पैकिंग में है। इसमें जो दवाई मिक्स है, एस्पिडोस्पर्मा है, ब्राइनिया इसमें मिक्स है, हाइड्रेटिस केन इसमें मिक्स है, आइडम इसमें है, जस्टिसा आयोटा इसमें है, सनिका जैसी बढ़िया बढ़िया मेडिसिन मिक्स हैं जो इसको बहुत बेहतरीन बाती है। जो 450 ml का है, इसका 220 रुपये रेट है, और जो छोटा है 115 ml का है, 100 ml का है, इसका 95 रुपये रेट है। इसको गर्म पानी में मिलाते हुए खांसी ज़्यादा हो रही है तो 3 बार से लेकर 6 बार तक प्रयोग करेंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट दिखाई देंगे। बहुत प्यारा रिजल्ट, बहुत अच्छे रिजल्ट हैं इसके वीजल मिक्सचर के। इसका इस्तेमाल कोई भी कर सकता है, छोटे बड़े बच्चे कोई भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सेफ ड्रग है, बहुत अच्छी ड्रग है। तो खांसी के सिरप के बारे में वीजल मिक्सचर बेस्ट होम्योपैथी का बहुत बढ़िया खांसी का सिरप है। नए वीडियो के साथ मैं कल फिर मिलता हूँ। धन्यवाद।